channel once again. How are you all? Hope all of you are doing well. So it's a new day, new picnic, and day starts with all you lovely and beautiful people. So आज है शोम का बर्थडे. सो अभी हम लोग जा रहे हैं डेकोरेशन करने के लिए एंड आगे जो भी होगा, जैसे भी होगा, जो भी फन हम लोग करेंगे, आई विल शेयर इट विथ यू गाइस. सो यू पीपल स्टे ट्यून्ड. My name is Atharva. I'm in 7th standard. My name is सामने Aditya. सामने I'm in 7th standard. इंट्रोडक्शन सबको करना है, मुझे नहीं करना। जोर से बोलो थोड़ा उसका रिकॉर्ड होना और मैं क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, कौन कौन सी स्टैंडर्ड में अलग अलग क्रॉस क्वेश्चन रहेंगे। मैं तो सबको जानता हूँ। हाँ अंकल। नहीं पूछेगा। तुम्हारी आवाज नहीं क्रॉस होने लग रही है। I am Medha Chand. I study in 6th standard. I am वैसे जोर से चाहिए। कितने जोर से? I am Viraj and I'm in 9th standard. हो गया स्टार्ट. हो गया स्टार्ट. धीरे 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 11 2 3 अरे एक एक मारना था ये लास्ट वाला दोस्त है ये बड़ी लास्ट वाला दोस्त है गुड लक आ जा मेरी आ ये स्लो ज्यादा जोर से नहीं. कल तक चलेगा, 11 रहेगा। स्कूल जाने को कल स्कूल नहीं है 11 के बराबर एक ही मारने का। अरे बाप एक ही मारो सब लोग एक ही मारो 11 कंपस नहीं है कोई बुलेट प्रूफ जैकेट पहना हुआ इधर आ जाओ. और कुछ जूस हो गया. मैं वापस लाइन में लग रहा हूं मैं भी क्या हड्डी में बुलेट हो जाएगा। म्यूजिक कहाँ है? म्यूजिक इज मिसिंग। मेरा ऊपर आया जोर मार देगा। चलो पेड़ तक। हो गए. नहीं चल नहीं चलो आउट हो जाएगा। चल सोच के रखो फटाफट। अरे क्या अरे मैं एक्टिंग किया रोड से निकालना। निकल नहीं रही है निकल नहीं रही। क्या थोड़ी देर में खाना खाएंगे बस। ऐसे मार तू ऐसे करता है यार हंसला बहुत मेरे आउट करता है चल निकाल फटाफट। फटाफट क्विक। फटाफट चिक चिक
निकालो कुछ ऐसे तो कोई जीतेगा नहीं फटाफट हंस रहे हो नहीं नहीं
चलो मैं 3 तक काउंट करूंगा। मैं 3 तक काउंट करूंगा मैं, ठीक है? 1 2 3 टाई टाई। चलो अगेन चलो ग्रुप बनाओ फिर से। 1 2 3 4 5 चलो कम ऑन चलो फटाफट चलो 1 2 3 राजस्थान रॉयल विंग्स चलो डिस्क्वालीफाइड, ठीक है? ओमकार सिर्फ जवाब देगा और ओमकार ने अगर सही जवाब दिया तो सब लोग क्या करेंगे? जोर से क्लैप करेंगे, ठीक है? पहला क्वेश्चन, ठीक है? हाउ मेनी बॉल्स आर देयर इन अ ओवर? लेट्स स्टार्ट। 6 Congratulations. चलो अभी नंबर को आएगा चलो आदि ठीक है? चलो अभी मुझे एक्शन करके बताओगे, ठीक है? मैं तुमको बोलूंगा तुम एक्शन करके बताओगे, ठीक है? 3 एक्शन करके बताओ, ठीक है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं आया तुमको, नहीं आया? वाइट बॉल का एक्शन करके बताओ। वाइट बॉल तो फाइनली द डे कम्स टू एन एंड। शोम ने बहुत एंजॉय किया। शोम के साथ साथ जितने भी बच्चे आए थे सब ने बहुत एंजॉय किया, पेट भर के खाया, गेम्स भी बहुत एंजॉय किए। एंड अभी जस्ट शोम ने आप सबके गिफ्ट्स खोले। शोम को वो गिफ्ट्स भी बहुत पसंद आए। एंड आई जस्ट होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इफ़ यू डिड लाइक दिस वीडियो, डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब। ऑल्सो शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। एंड उन सबको भी थैंक यू जिन्होंने शोम के लिए विशेस भेजी, मैसेज किए, कॉल किए। आप सबका दिल से शुक्रिया। शोम को ऐसे ही प्यार देते रहना एंड आपका सपोर्ट मेरे लिए हमेशा ऐसे ही बनाए रखना। बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।